बहुत पुरानी कफ है और बहुत से रेमेडीज़ आप ट्राई कर चुके हैं, आप होम रेमेडीज़ ट्राई कर चुके हैं, पर आपने मेडिटेशंस ट्राई नहीं किए हैं। सो कफ का जो बेस्ट इलाज है वो है रेस्ट और सेकंड है मेडिटेशंस। कौन से मेडिटेशंस करें आप मेडिटेशंस कर सकते हैं रेकी लर्न करके आप आपके थ्रोट चक्र को बैलेंस कर सकते हैं। ब्लू कलर के क्रिस्टल्स आप यूज कर सकते हैं, ब्लू कलर का स्कार्फ यूज कर सकते हैं, और घर पर आपके बेडरूम में एक ब्लू कलर का बल्ब आपको लगाना होता है। और ब्लू कलर के स्टोन्स जैसे आप ब्लू एगेट यूज कर सकते हैं, और ये यूज करने से आपके जो कफ रिलेटेड इश्यू है वो अब देखेंगे इम्प्रूव हो गए हैं। थैंक यू।